दो किसानों को जंगल में एक बच्चे की रोने की आवाज आ रही थी, परंतु जब उन्होंने आगे जाकर देखा तो पता चला कि एक बहुत बड़ा सांप है जिसके पास इंसानी बच्चा है। इस दृश्य को देखने के बाद वह दंग रह गए। हालांकि बच्चा बिल्कुल सुरक्षित था, जैसे कि सांप उसकी निगरानी कर रहा। तभी बूढ़े आदमी ने सांप के आगे हाथ जोड़ लिया, परंतु बड़े सांप का भी कोई गलत इरादा नहीं था। तभी चुपचाप दूसरे लड़के ने बच्चे को ले लिया और वहाँ से भाग गया। बड़ा सांप उन्हें जाते हुए देख रहा था। तभी एक सुनहरी शक्ति के साथ उसने बूढ़े आदमी का रूप ले लिया। दरअसल बूढ़े आदमी ने ऐसा इसीलिए किया था क्योंकि वह उस बच्चे की देखभाल के लिए एक अच्छे और सच्चे आदमी को ढूंढ रहा था। लेकिन बाद में वह किसान मुसीबत में पड़ गए क्योंकि युवा किसान का कहना था कि उसकी अभी तक शादी नहीं हुई है। अगर मैंने बच्चे का पालन किया तो फिर भविष्य में कोई भी मुझसे शादी करने को तैयार नहीं होगी। यह सुनकर बूढ़े ने अपना सिर नीचे कर लिया और अपनी गोद में बैठे बच्चे की ओर देखा। उसे वह इतना प्यारा लगा कि बिना कुछ कहे उसे घर ले जाकर पालने का फैसला किया। परंतु वह नहीं जानता था कि वह बच्चा एक कुलीन राजकुमारी का है जो एक बेहतरीन खुशबू के साथ पैदा हुआ था। राजा और राजकुमारी उसे बहुत प्रेम करते थे। नेक्स्ट पार्ट बहुत जल्द मिलेगा।